But are you aware of the Adi Bhava as the Buddha said it was? Allahumma salli ala Muhammad.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اب بیماروں کی شفا یابی اور صحت یابی کے لیے التماس ہے. آج کی شب وہ بابرکت شب, بہت عظیم شب, دعاؤں کے مستجاب ہونے کی شب, یعنی آج کی شب. اللہ میں یقین ہے کہ آپ کی دعا رد نہیں کرے گا. اللہ کی بارگاہ میں بیماروں کی شفا اور تمام اہل بیت کے چاہنے والے مصیبت زدہ یعنی پریشان حال مومنوں کی پریشانی دور کرنے کے لیے تین بار ہم نے یجیب کا ساتھ ادا کر. بسم اللہ تین بار کہ الہی بحق علی, الہی بحق علی, الہی بحق علی. خدا علی کا واسطہ ہے تجھے, مولا کائنات کا واسطہ ہے تجھے. جو بھی بیمار ہیں شفا جو کامل عطا فرما, خدا جو بھی پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما, خدا جو بھی مصیبت ان کی مصیبتوں کو دور فرما, خدا جو بھی مقروض ہے اس کے قرضوں کو ادا فرما. خدا آج کی شب عبادت بندگی ہو تیری قربت علی تیری بارگاہ میں نزدیک ہونے کی رات ہے. خدایا ہمیں توفیق عطا کر آج کی شب تیری عبادت کر سکیں. خدایا شیعہ جہاں جہاں بھی, عراق, افغانستان, فلسطین, پارچنار, بحرین, یمن, سعودی عرب, قطر, کویت, ایران, خاص کر اس ملک میں رہنے والے شیعوں کو خدایا اپنے حفظ و امان میں رکھ, شیعوں کی جان مال کو محفوظ فرما, دشمنان اہل بیت کو نابود فرما, علی کے دشمنوں کو نابود فرما. خدایا علماء اکرام, فقہ اعظام, خاص کر آیت اللہ سیستانی, آیت اللہ خامنائی کو طول عمر صحت اور سلامتی عافیت عطا فرما. خدایا حزب اللہ اور ایران اور جہاں جہاں بھی شیعہ نے انقلاب کیا ہے, قیام کیا ہے, ان کے قیام کو محفوظ رکھ. امام زمانے کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں اور ہماری نسل میں آنے والے لوگوں کو, اس ملک کے جوانوں کو, بزرگوں کو, اور ہم سب کو امام کا چاہنے والا ناصر و مددگار بنا. چھٹے امام, امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام, حدیث ہے. میں نے چاہا تھا کہ میں جو ٹوٹی پوٹی کاکٹیل سے تھوڑی سی آگے گجراتی اس میں مجلس پڑھوں, لیکن آج میں اردو میں پڑھوں گا, اور بیچ میں جہاں کہیں ایکسپلیکیشن, کہیں ڈیٹیل کی ضرورت ہوگی تو گجراتی ہے, جس طرح بھی اس کو ایکسپلین کر سکتا ہوں اس کو ایکسپلین کریں گے تاکہ سب کو سمجھ میں آ جائے. امام حضرت صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث, آج کی رات شب قدر یعنی دزلف ماہ مبارک رمضان کی رات, وہ رات ہے, وہ شب ہے کہ جس میں انسان کی زندگی, انسان کی موت, انسان کی روزی, انسان کی دولت, انسان کی زندگی میں سال بھر آنے والی خوشحالی, انسان کی زندگی میں سال بھر آنے والی مصیبت, انسان کی زندگی میں سال بھر آنے والا ایوم, انسان کی زندگی میں سال بھر آنے والا کوئی بھی ایسا ایونٹ یعنی حادثہ ہے, اللہ آج کی رات یعنی دزنف ماہ مبارک رمضان کی رات کو لکھ دیتا. عام طور سے جنرل میں ایک کنسپٹ یعنی تصور ہے لوگوں کے ذہن میں کہ ماہ شب قدر, چاہے پہلی یعنی دزنف یا وینتیانی رات یا وینٹرانی رات, شب قدر یہ تین رات جو ہے
ये रात खाली मांगने की। आदमी दुआए जोशन कबीर पढ़े, आदमी 100 रकत नमाज पढ़े, फॉर एग्जाम्पल कुरान सर पर उठा के अल्लाह को वास्ता दे, वास्ता पे अस्तगफार की तस्बीह काटे, इस सब के बाद एक छेलो ऑब्जेक्टिव क्या है इंसान का, लास्ट ऑब्जेक्टिव क्या है कि इंसान अपनी हाजत मांगे। नो डाउट, काई शक नहीं, इंसान को आज की रात अगर कोई दुआ ना मांगे तो वो बदबख्त आदमी। लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको मालूम है आज की शब्द क्या है इंसान के लिए? मैं एक एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल आपको दूं। एक आदमी के घर में पानी पीने का एक ड्रॉप भी ना हो, पीने का पानी, अच्छा उसका एक पड़ोसी हो, उसके घर में एक मोटा कुआं हो, वेल पड़ोसी उसका दर उस कुएं से जाता है एक ग्लास पानी उठा के, या एक ड्रम पानी उठा के, या एक बकेट यानी बाल्टी पानी उठा के ले जाके उस आदमी को दे दे। 24 कलाक उसका काम एक बकेट से चल जाता है, पी लेता है, खा लेता है, सेतु। लेकिन आप बताइए कौन ज्यादा फायदे में, जिसके पास अक्खा कुआ है वो फायदे में है कि जिसको एक बकेट पानी, एक बाल्टी पानी मिलता है, कौन फायदे में? जिसके पास कुआ है वो जब चाहे पानी निकाल के पी सकता है, लेकिन जिसके पास एक बाल्टी पानी है तो वो हर ग्लास पानी पीने के बाद विचार में होता है, सोचता है कि जरे मारा पानी खलास थी जाए तो हूं शू करीश, मैं क्या करूंगा अगर मेरा पानी खत्म हो जाए। ये व्याधि उसकी टेंशन रहता है कि नहीं, उसका परेशान रहता है। बस शब-ए-बद्र में अगर कोई अपनी हाजत मांगे कि अल्लाह हमें ये दे दे, ये दे दे, ये दे दे, ये पूरा कर दे, इस आदमी में और उस आदमी में कि जो शब-ए-बद्र में अल्लाह से अपनी हाजत से ज्यादा, दुआ से ज्यादा ये मांग के खुदा तू मुझे अपना कुर्ब अता कर दे, खुदा तू मुझे अपनी नजदीकी अता कर दे, खुदा तू मुझे अपनी मारिफत अता कर दे, खुदा तू मुझे ईमान की मारिफत अता कर दे, ये आदमी के जो अल्लाह से ये मांगे उसके, उसका एग्जाम्पल कैसा आपको मालूम? उसका एग्जाम्पल, उसकी मिसाल वैसी है जैसे वो मानस हो जिसके घर में अक्खा कुआं। लेकिन वो आदमी के जो सिर्फ अपनी नाटी नाटी दुआ मांगेगा खुदा से, ठीक है अल्लाह देने वाला, आपको मालूम है कानून जैसा इंसान, उसको अल्लाह कहता है कि जब वो जमीन में घस रहा था अल्लाह का अजाब आया था, तो जनाब खुदा कहता है कि अगर कानून मुझसे मदद मांगता ना तो मैं कानून की भी मदद कर देता। अल्लाह, अल्लाह उस जात का नाम है। आज की शब ना मांगने से ज्यादा अल्लाह से ये मांगे कि खुदाया मुझे तू अपनी मारिफत अता कर दे। एक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद वाले आज की शब रोजी बढ़ती। रोजी का मतलब क्या आपको मालूम है? एक आदमी जो बिजनेस वाला उसकी रोजी, उसके धंधे में बरकत। एक जो एलिफ है, स्टूडेंट है, जो यूनिवर्सिटी, स्कूल, कॉलेज, हौजा कहीं पढ़ रहा है, बन रहा है, उसकी रोजी क्या आपको मालूम? उसकी रोजी यह है कि उसके इल्म में इजाफा हो, उसके विजडम में, उसके विचार में, उसके इंटेलेक्चुअलिटी में इजाफा हो, उसको फिक्र मिले। हर आदमी की रोजी उसकी पर्सनैलिटी के एतबार से, जेवी पर्सनैलिटी हेवी रोजी इंसान की। ये तो नो डाउट, जब इंसान मांगेगा तो अल्लाह देगा। आज की रात सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि इंसान अल्लाह यानी अहले बैत की मारिफत मांगे अल्लाह से। आज दुनिया में सबसे बड़ी क्या मुश्किल है आपको मालूम? अब मैं अपने सूजे के ऊपर आ रहा हूं, सब्जेक्ट के ऊपर आ रहा हूं। सबसे मोटी मुश्किल क्या आज दुनिया की मालूम? आज दुनिया के पास, इवन नॉन मुस्लिम की बात नहीं करता,
Dan muslim na jepoi muslimman na si koi musalman na to ni mukib ani baat na ti karto kiski baat kar raha hu ek musalman ki baat kar raha hu aaj duniya mein sabse badi musibat kya hai musalman ko allah ki maarifat hai ek second biji baat ek shia ki baat karte hain aaj shia ko ali ki maarifat nahi ali jaisi personality मैं खासकर जवान लोगों को अपने जवान भाई को यूथ को कहना चाह रहा हूं मुश्किल ये कि आजकल आज तक अली के बारे में किसी ने डिटेल से बैठ के सोचा नहीं विचार नहीं किया कि अली किसका नाम था एक मल्टी डायमेंशनल पर्सनालिटी खाली मैं जज्बात में नहीं कह रहा हूं थोड़ा सा जोश में आके ना सरियलिटी एक ऐसी पर्सनैलिटी शहीद मुतहरी खुदा रहमत करे क्या फरमाते हैं आपको मालूम शेख मुतहरी कहते हैं कि अली क्या है आज तक दुनिया को समझ में नहीं आया क्यों नहीं समझ में आया मतलब आप क्यों नहीं मालूम मैं एक मौलाना हूं ओके एक हौजे का छोटा सा तालिब इल्म हूं एक स्टूडेंट हूं इस्लामिक सेमिनरी का मैं अगर मजलिस पाऊं ढंग से अपने प्रोफेशन में अपने इस काम को मैं अच्छे तरीके से अंजाम दूं तो आप क्या कहेंगे से बो मौलाना होशियार जी मौलाना अपने काम में परफेक्शन रखता है कोई भी मौलाना फिर से अस्करी की बात नहीं मुझसे मेरी तो कोई एग्जाम्पल नहीं है उससे बहुत अच्छे अच्छे लोग कि ना अपनी फील्ड का एक्सपर्ट है ओके एक आदमी अपनी लाइफ में कुछ सब्जेक्ट्स के ऊपर कुछ जिंदगी का भाग है उसके ऊपर एक्सपर्ट हो सकता है माहिर हो सकता है जो आदमी अच्छा बोल सकता है इज अबिलिटी कि अच्छा लेखक भी हो अच्छा स्क्राइब भी हो जो मानस अच्छा लिख सकता है अमुक दुनिया में अच्छा अच्छा लेखक है आपको मालूम मुझे मुझसे आप कहिए कि 10 मिनट आके वो मिसाल के तौर पे डाइस के ऊपर 10 मिनट आके अपना प्रवचन दे स्पीच दे तो लेखक है बहुत अच्छा उसकी चोपड़ी दुनिया में कोई एग्जाम्पल नहीं उसका कोई मिसाल नहीं उस जैसी चोपड़ी उस जैसी बुक्स का लेकिन वो वैसा बोल नहीं सकता जैसा लिख सकता है आपको मालूम है एक आदमी जब बहुत बड़ा फाइटर हो रेसलर अभी ना अपनी बात की तरफ आ हमारी बात तरफ आऊ एक इंसान को सारा को मोटो रेसलर फेमस रेसलर WWF को देखते हैं ना आप लोग सब जवान को खासकर देखते हो जो मोटा रेसलर होता है ना तो वो रेसलिंग का एक्सपर्ट होता है इस आदमी या मिसाल के तौर पे ग्लैडिएटर रोम का ग्लैडिएटर होता था रोम का फाइटर्स ग्लैडिएटर क्या है ग्लैडिएटर जितना अच्छा फाइटर हो सकता है वो फाइटर जो है उसके आंख से उतना अच्छा आंसू नहीं निकल सकता है उसका दिल इतना नरम नहीं हो सकता वो इतना एक सवाल प्रधानमंत्री वाले मोहम्मद का अभी हमारी बात तरफ आओ सो एक ग्लैडिएटर रोम का ग्लैडिएटर जितना अच्छा वो फाइटर होगा ये जरूरी नहीं कि उतना अच्छा हो इबादत गुजार आबिद हो यानी एक इंसान अगर किसी एक फील्ड में एक्सपर्ट होता है तो फिर कुछ सिफात यानी कुछ खासियत ऐसी होती है कि जो एकदम जस्ट ऑपोजिट है सपोज फाइटर जो फाइटर होगा उसके लिए नरम दिल नहीं हो सकता हो जानवर कितना लड़ता है अफमन में सद्दाम हुसैन ने ऐसे फाइटर्स तैयार किए थे कि जिनको सद्दाम मलऊन ऐसे फाइटर्स तैयार किए थे उनको जब ट्रेनिंग देता था तो ट्रेनिंग देने के बाद रिपोर्ट में आप देखिएगा कभी जो बास खास उसकी जैसे सावाक की रन उसकी खास फोर्स जो थी ऐसे फाइटर्स तैयार किए थे ट्रेनिंग में कोक सिर्फ 10-10 दिवस भूखा रखता था उसके बाद सड़ा गला एकदम
जैसे सोरम गंदी सोरम है, ऐसा गोश्त, ऐसा जानवर मरा हुआ फेंक देता था उन लोगों के सामने। ये भूखा मानस उस जानवर को खा के अपना पेट भरता था। ऐसा जानवर बनाया था सद्दाम ने अपने फाइटर्स को। तो अपमान में कैसे ब्रुटैलिटी, कितना जुल्म किया है सद्दाम के फाइटर्स ने। ओके, कहने का क्या अर्थ है? शहीद मुदारी की बात की तरफ मोशो। मैं आज अभी को थोड़ा सा मौलाना कायनात के बारे में जो अमुक स्कॉलर्स ने क्या क्या कहा मैं उसको बयान करके अपनी आज के मजलिस यहीं पे एंड करूंगा। उसके बाद छठी मजलिस के अली, क्या अली की शख्सियत थी, अली की पर्सनैलिटी, अली की रीत जिंदगी में क्या थी, इसको इंशाल्लाह विद्या में बयान करूंगा। एक इंसान जो फाइटर होता वो नरम दिल नहीं हो सकता। आपने देखा होगा अमुक इंसान मस्जिद में जो है वो बैठ के खाली तस्बीह काटता रहता, अल्लाह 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 अल्लाह। लेकिन आप उससे कहिए जरा सा मैदान में उठ के जंग करके दिखाओ, तो कहेगा मेरी मसल इतने स्ट्रांग नहीं। क्या बे अलग अलग सिफत है, जिसका दिल, जिसके दिल में रहे वो उसका दिल स्ट्रांग नहीं हो सकता। जो फाइटर हो वो अच्छा ऑरेटर, आने प्रवचन देने वाला स्पीकर, तकरीर करने वाला ऑरेटर नहीं हो सकता। लेकिन अब आइए शहीद मुदारी क्या कहते हैं, अली की मल्टी डायमेंशनल शख्सियत को देखें। अली से अच्छा कोई जंग करने वाला नहीं, अली से अच्छा कोई इबादत करने वाला नहीं, अली से अच्छा कोई फाइटर नहीं, अली से अच्छा कोई आबिद नहीं। जब रात को मेहराब में खड़ा होता था तो ऐसे रोता था कि जैसे किसी की माँ का जवान बेटा मर गया। इतनी मल्टी डायमेंशन, जब जंग में आता था अली जैसी शख्सियत, अली जैसी पर्सनालिटी, जब जंग में आया मैदान जंग में आप देखें, अब देखें मैदान जंग में भी इतना कंट्रोल, कहीं मामूली बात ना थी, इतने कंट्रोल, इतने कॉन्सांस यानी कॉन्शियसनेस के साथ जंग में आके खड़ा होना कि एक सेकंड के लिए भी अली का जो है विचारा ने सोच अपने टारगेट से ना हटे। देखिए वो मोटी बात है, मिसाल के तौर पे आप मिर्जा अस्करी को कोई मजलिस दीजिए, मजलिस अगर थोड़ी सी अच्छी हो जाए तो 5-10 मिनट कदाच 20 मिनट आगे हो जाता है, तो कदाच उस पर कमेटी वाला प्रमुख साहब आप लोग भी परेशान हो जाए कि मजलिस जरा लंबी हो गई। क्या है, आदमी को जो ऑब्जेक्टिव मिला उससे पीछे नहीं हटना चाहिए। अली की लाइफ में आप देखिए कितना सख्त से सख्त हालात आया, लेकिन अली ने अपना ऑब्जेक्टिव कभी हाथ से नहीं गवाया। एग्जाम्पल, बहुत मशहूर एग्जाम्पल, अमर इब्ने अब्दवर सीने के चढ़ने के बाद अली का ऑब्जेक्टिव क्या था लाइफ में, हमको भी सीखना चाहिए। अली का ऑब्जेक्टिव लाइफ में क्या था, अली का ऑब्जेक्टिव यह था कि मेरी सांस श्वास, मेरी बात, मेरा देखना, मेरा दर एक अमल किसके लिए हो, लिल्लाह रब्बिल आलमीन। अली की पर्सनैलिटी है मैदान जंग में, बैटल फील्ड में दुश्मन के सीने पे सवार होने के बाद अली वापस उतर आए कि मैं नहीं चाहता कि मेरी जंग अल्लाह की जंग है, इसमें मेरा नफ्स शरीक। अल्लाह अकबर, इतनी मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी। शेख मुतारी कहते हैं यही वजह है कि अली को आज तक कोई समझ नहीं पाया। आपको मालूम है जुबरान खलील जुबरान, एक क्रिश्चियन राइटर, क्रिश्चियन राइटर लेबनानी, जुबरान खलील जुबरान, ये क्या कहता है अली के बारे में आपको मालूम है? जॉर्ज सदान जुबदान एक राइटर है, अमुक लेबनान का क्रिश्चियन राइटर, वो मोटा मोटा राइटर, मैंने जो हदीस पढ़ी वो भी अभी मैं बयान करूंगा। जुबरान खलील जुबरान क्या कहता है, कहता है कि अफसोस की बात यह कि अली जिस जमाने में पैदा हुए, बल्कि यू एक्सप्लेन करो, अफसोस की बात यह है कि अली को कई हजार साल बाद पैदा होना चाहिए जबकि अली कई हजार साल पहले पैदा हुआ। यानी क्या, यानी जो जमाना था जिसमें अली पैदा हुए थे उसमें इतनी ताकत नहीं थी कि अली को समझ। आपको मैं बताऊं एक जवान भाइयों के लिए खासकर एक्सप्लेनेशन, इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन मिल्की वे के बारे में, मिल्की वे, मिल्की वे के बारे में हर्शल 17th सेंचुरी मीन सत्सा हर्शल ने मिल्की वे के बारे में रिसर्च शुरू की। अब आप सोचिए साइंस
and a knowledge 17th century men. Deset mil desetna. Mil setsana, pardon. 17th century man. Science kitni pragati thi science ki. Koi comparison hai aise? Koi comparison. Mil setsana, 17th century man. Herschel ne sabse pehle Milky Ways ke baare mein, Milky Ways ke विषय में रिसर्च करके पेश की थी. मैं सिर्फ जवानों को बता क्यूरियोसिटी लाने के लिए, अंदर थोड़ा सा क्या लिंक किस शख्सियत और किस पर्सनैलिटी का नाम ये बताने के लिए. मौला कायनात ने 6th सेंचुरी में, 6th सेंचुरी में मौला कायनात ने कहा कि मैं जमीन से ज्यादा आसमान के रास्ते के बारे में जानता हूं. जिस वक्त इंसान को विचार नहीं था, सोच नहीं था. लाइट का इन्वेंटर कौन है? ल्यूमिनर. इसका इन्वेंटर कौन है? इसका इन्वेंशन कब हुआ? मौला क्या कहते हैं? मैं चाहूं तो इस पानी की नहर से सारी दुनिया को रोशन कर दूं ना. मैं किस लिए ये सब सुनी सुनी बातें आप कहेंगे मौला ने कहे नबी बात करो. मैं किस लिए कह रहा हूं आपको मालूम है? सिर्फ मैं इसलिए कह रहा हूं कि आज का जमाना जो इतनी प्रगति कर चुका है, आज हमारे लिए जरूरी है कि कम से कम दिन भर में 10 मिनट जिस तरह हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, खासकर जवान, थोड़ा सा अली की पर्सनैलिटी के बारे में बैठ के सोचे कि अली क्या था. नजूम बलागा सब बहुत सुनते हैं. हम लोग नजुबा का पीक ऑफ एलोक्यूएंस. नजुबा के लिए इतनी बखान करते, इतनी तारीफ करते, लेकिन कम से कम एक एक उसका फ्राज जो नाडा नाडा फ्राज है ना, खाली उसके बारे में अगर हम सोचना शुरू कर दें तो अपनी लाइफ को चेंज. लाइफ नहीं, पर्सनल लाइफ की बात नहीं है, अखी कम्युनिटी को सुधारने के लिए. आज दुनिया में सबसे मोटी क्या प्रॉब्लम है? लीडरशिप कैसी होनी चाहिए. आज खासकर स्पेशल कोर्स होता है जवानों को लीडरशिप सिखाने का. लीडरशिप कैसी होनी चाहिए, लीडर कैसा होना चाहिए. नजुबला का एक लेटर, एक लेटर आपकी लीडरशिप का कोर्स है कि कोई लीडर कैसे होना चाहिए, लीडर कैसा होना चाहिए. प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, गवर्नर, मेयर, एक मामूली सा लीडर, उसको लीडरशिप कैसे करनी चाहिए, ये एक लेसन है. कहने का मकसद क्या, आपको मालूम है कि यूएन के चार्टर में अमुक भाग उसका, इमाम मौला कायनात का जो लेटर है जनाब मालिक एश्तर की भी, यूनाइटेड नेशन के चार्टर में शामिल है. इसका मतलब क्या, एक और एक एग्जाम्पल दे रहा हूं खाली यूथ के लिए सोचने के लिए, विचार करने के लिए. जमाना क्या कहता है कि इस्लाम इतना पीछे है. तब मैं 1400 वर्ष मोर की बात ना करो मौलाना साहब, आज दुनिया में बहुत प्रगति थी गई. मैं ये कहना चाहता हूं जमाने को कि अली 1400 साल पहले थे, 1400 साल पहले जो अली ने कलाम दिया था आज यूनाइटेड नेशन में शामिल है. नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी. यानी हकीकत क्या है, यानी जमाने को अब तक इस्लाम की हकीकत ने अली जैसी पर्सनैलिटी की हकीकत के बारे में, 1400 साल पहले तो थे अली, लेकिन 1400 साल पहले का एक लेटर, उसका अमूक भाग जो है आज यूनाइटेड नेशन का चार्टर का हिस्सा बना हुआ. इट मींस, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यह है कि इस्लाम 1400 साल पुराना नहीं है. हमने 1400 साल के बाद भी इस्लाम को और अली को नहीं समझा. सलावत पढ़ मोहम्मद वाले मोहम्मद. अब एक और सलावत पढ़ मोहम्मद वाले मोहम्मद. अगर कोई अल्लाह ना बंदा, अगर कोई अब्द
اللہ نے عبادت کرے مثل ما اقام نوح. جناب نوح نے کتنی برس کی عمر کتنی ہے جناب نوح؟ اگر کوئی انسان جو اللہ کوئی نصیب کرے انسان کہ جناب عمر جی بھی جناب نوح جی بھی عمر آنے ایج مل جائے اس کو یعنی دو مل سینسا اتنا ورس کوئی اللہ کی عبادت کرے کوئی معمولی بات نہیں. وَكَانَ لَهُ تمہیں خبر چاہے کوہ احد احد یعنی وہ موٹا پہاڑ جنگ احد دوسری بیٹل دوسری بیٹل اسلام کی اگر کوئی نہ پاس احد اتنا ماؤنٹین برابر اگر کوئی نہ پاس گولڈ ہو اور دولت ہو فَأَنفَقَهُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ارے آپ جو ہے کوئی اگر مثال کے طور پہ ایک چھوٹا سا سونے کا بسکٹ کسی کو دیتا ہے یا اللہ کی راہ میں دیتا ہے تو اس کو کتنا سکون ملتا ہے کہ نہ ہو کہیں کہیں خیرات کے ہو اللہ نے توفیق آئی کتنا اس کا دل چوڑا ہو جاتا ہے. اگر کوئی ایک نانڈا سے کوئی مثال کے طور پہ ایک لاکھ اریاری سا اللہ توفیق دے الحمدللہ یہاں تو بہت سخی ہے اللہ نے بہت سخاوت دی اللہ انشاءاللہ اس سے اور زیادہ توفیق عطا کرے. کسی کے پاس احد جیوا پہاڑ ماؤنٹین اور اس پہاڑ کو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دے کوئی معمولی بات نہیں. انسان ایک نانڈا پیسہ خرچ کرے تو اس کی آخرت کے لیے سیکیورٹی اس کا انشورنس ہو جاتا ہے اس کی موت کٹ جاتی ہے. وَمُدَّ فِي عُمُرِهِ حَتَّى حَجَّ أَلْفَ عَامٍ اللہ انہیں اتنی موٹی عمر آپے کہ یہ ہزار بار ایک ہزار بار پگنے ہمیں پیدل اللہ نے راہ میں حج کرے کوئی موٹی بات نہ تھی. امام حسن کی ہم فضیلت کیا بیان کرتے ہیں؟ امام حسن نے 25 بار وینسنٹ بار پگلے پیدل حج کیا کوئی موٹی بات نہ تھی پیدل کوئی حج کو جائے. اللہ ہم سب کو نصیب کرا بھائی میں ہم لوگ نجف سے کربلا جاتے ہیں پیدل. یہ کیا ہے جتنا عشق ہوتا ہے جتنی محبت ہوتی ہے انسان اتنی محبت میں سختی بھی برداشت کرتا ہے. تو کوئی پیدل اگر حج کو جا رہا ہے تو اس کا مطلب اللہ سے اتنا عشق ہے اتنی محبت ہے اتنا ایڈورنس ہے اللہ سے کہ پگلے پیدل جا رہا ہے اللہ کی راہ میں حج کرنے کے لیے. 1000 سال وہ حج کرنے کے جائے اللہ کی راہ. اس کے بعد ثم قتل بین الصفا والمروہ مظلوماً صرف صفا علیہ مروہ کا درمیان صفا اور مروہ کے درمیان کیا ہوتا ہے حاجی لوگ کیا کرتے ہیں صحیح کرتے ہیں صفا علیہ مروہ کا بیچ میں اس کو کوئی مظلوم شہید کر قتل کر دے مظلوم اللہ اکبر اپنی ہماری عظمت کو سمجھے کوئی معمولی بات نہیں. ثم لم یوالک یعنی لم یشم رائحت الجنۃ ولم یدخلہ. اے علی اگر ایسے مانس نے انسان کے دل میں تمہاری محبت نہ ہو تو جنت کی خوشبو بھی نہیں سن رہا ہے. نعرہ حیدری ولم یدخلہ ایسا انسان جنت میں نہیں جا سکتا. امپورٹنٹ بات حدیث نہیں ہے حدیث سے زیادہ امپورٹنٹ بات کیا آپ کو معلوم ہے؟ اس حدیث کو کس نے بیان کیا ہے؟ اس حدیث کو بیان کیا ایک سنی اسکالر نے موٹا اسکالر خوارزمی نے اپنی کتاب مناقب. امپورٹنٹ بات یہ ہے ایک بار کون کہہ رہا ہے ایک سنی اسکالر کہہ رہا ہے علی کے بارے میں کیا آپ اب اس سے امپورٹنٹ بات آپ کو بتائیں. فخر رازی آپ کو معلوم ہے فخر رازی ایک وہ موٹا اسکالر ایک سنی موٹا فلسفر انے مفسر انے ڈیٹیل کے ساتھ اس کی کبھی بہرحال اس کی چوپڑی جو تفسیر کی کتاب ہے نا مفاتیح الغیب اس کو کوئی عام آدمی سمجھ بھی نہیں سکتا. جو آدمی سائیکو پیشنٹ نہ ہو اور اس کا مائنڈ بہت زیادہ میچورڈ نہ ہو تو یہ آدمی اگر اس کی کتاب پڑھے گا تو سائیکو پیشنٹ ہو جائے گا. مفاتیح الغیب تفسیر کبیر اس کو پڑھنے کے لیے انسان کا مائنڈ بھی میچورڈ ہو ساتھ ساتھ دل میں بھی اتنی طاقت ہو کہ اس کی بات کو سمجھ سکے نہ پڑھ سکے واچ سکے. مفاتیح الغیب تفسیر کبیر ہمیں یہ کیا کہتا ہے؟ فخر رازی جیسا عالم کیا کہتا ہے؟
মলায় কায়নাত কে বারে মান ইত্তাখাযা আলিয়ান ইমামান লিদীনিহি ফাকাদ ইসতামসাকা বিল উরওয়াতিল উসকা ফি দীনিহি ওয়া নাফসিহি আবার আল্লাহু ওয়ালিউল লাযীনা আমানু ইউখরিজুহুম মিনাল যুলুমাতি ইলান নূর আল্লাহ ওয়ালি কিসকা হ্যায় কি জো লোগ ঈমান লেকার আয়ে উনকো ঈমান যুলমত সে নূর কি তরফ লেকার জাতা আল্লাহ কি রাসি কা হ্যায় লান ফিসামালা উরওয়াতুল উসকা হ্যায় আল্লাহ কা রাস্তা আনে আল্লাহ কা পাক আল্লাহ কা রূহ জো হ্যায় এক এসা রুট হ্যায় এক এসা রাস্তা হ্যায় कि जो एक मजबूत रस्सी दो कि जिसके बाद इंसान अपने डेस्टिनी यानी अपने टारगेट तक पहुंचेगा। फख्र राजी क्या कहता है, अफसोस ये होता है, मिसाल के तौर पे मेरा जब मौलाना है फर्ज कीजिए मिंबर पे बहुत मोटी मोटी बात करे कि नमाज शब हाँ और मिसाल के तौर पे शब कद्र नहीं ई फजीलत छे आ फजीलत छे एम छे आम छे उसके बाद मिसाल के तौर पे मैं दो रकत नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में ना आप क्या कहेंगे मौलाना कहे तभी इतनी मोटी मोटी बात कर তবে পোতে নমাজ শব হ্যায় শব খতম কাই আমাল নতি করতা কাই দোয়া নতি মানতা ফকত হামে নসিহত করো দূসরে কো নসিহত তুমি পোতে বারে মে বিচার না করো এসি তো কে গা আদমি ফখর রাজি জেসা স্কলার আলী কে বারে মে কহতা কে আগর কোই মানুষ কোই ইনসান আলী কো আপনা ইমাম বানায় আপনা লিডার বানায় তো উসকা কে কহতা হ্যায় দেখিয়ে লিডার আগর বানায় ফকত ইসতামসাকা বিল উরওয়াতিল উসকা तो अल्लाह की जो मोटी रस्सी है जो इंसान को अल्लाह से भी नजदीक करेगी अने आखरत में भी कामयाब बनाएगी अने जन्नत तक लेके जाएगी। अली को इमाम बनाया तो ऐसा है कि जैसे ये रस्सी इंसान के हाथ में आ गई, उसका दीन भी नजात पा जाएगा, उसका नफ्स भी नजात पा जाएगा। मैं फखरे राजी से सवाल करूंगा, ए भाई तू इतनी मोटी बात करके फिर काहे के लिए फखरे राजी रह गए? इतनी मोटी बात करने के बाद अब मैं इससे ज्यादा डिटेल में कुछ और या नहीं कह सकता कि इतनी मोटी अली का अगर रास्ता थाम ले अपनी तफसीर में कितनी जगह फख्र राजी ने कहा कि जो अली का रास्ता वो हक का रास्ता, जो अली का रास्ता ये सीधा रास्ता, जो अली का रास्ता ये नजात। मारी बात ना थी फख्र राजी की बात, जो अली नो रास्ता ये नजात नो रास्ता। तो भाई तुम्हें सुकम नजात ना थी तबे मरती, तुमको तुमने नजात मानी, तुम तुमने नजात के रास्ते में आ गए। अली के बारे में इतनी तारीफ करते एक सलात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर बस मैं एक बात और कहते फिर मसायब थोड़ा सा मैं मसायब खास खास है, मैं बात मसायब के ऊपर पढ़ लू। मुहियुद्दीन अरबी एक मोटा फिलोसोफर यानी सुन्नी आरिफ, कभी टाइम मिले तो मुहिद्दीन अरबी के बारे में गूगल में सर्च कीजिए। क्या मामूली पर्सनालिटी ना, बहुत सारे यानी मोटी पर्सनालिटी, लर्नेड यार बड़े ना मानस आरिफ। यीशु के ऐसे अली ना बारा ये कहता है कि मुहिद्दीन अरबी कहते हैं कि अल्लाह की मारिफत यानी अल्लाह से नजदीक होने का अमुक स्टेज है, अमुक मंजिल है। सौ थी नजदीक आने आखिरी मंजिल जो मारिफत की है वो कौन सी मंजिल आपको मालूम है? मंजिल है हबा। याद ना हो तो कोई बात नहीं, एक मंजिल है हबा, सौ थी छहरी मंजिल, इसके बाद अल्लाह से कोई और ज्यादा नजदीक और करीब नहीं हो सकता। मोहिद्दीन अरबी कहता है कि ये वो मंजिल आने मकाम है कि जहां अल्लाह के हबीब रसूल खुदा फायज है, पची अल्लाह के रसूल के बाद सबसे ज्यादा जो रसूल से और अल्लाह से नजदीक है, जो इस मंजिल से इस मकाम से नजदीक है, उसका नाम है ज़ात अली इब्न अबी तालिब। हमें इंपॉर्टेंट बात क्या कहता है, अली इब्न अबी तालिब कहता है इमामुल आलम व असरारुल अंबिया। अली की मिसाल क्या है, आखा आलम यानी यूनिवर्स यानी ग्लोब यानी गैलेक्सी का लीडर ने इमाम, असरारुल अंबिया तमाम अंबिया नो राज यानी सीक्रेसी अली ने अंदर छुपे लीजिए, तमाम अंबिया का राज जो है वो अली के अंदर छुपा हुआ। इसको एक दूसरा हद मुहद्दिस जो किस तरह बयान करता है, बैहकी बैहकी यानी तमाम अंबिया का राज का क्या मतलब, अंबिया की कोई सीक्रेसी आती, जनाब यूसुफ का कोई खास राज था,
कि जो जाके दूसरे नबी को या अली के कान में आके बताए जनाबे नूह का कोई राज था कि जो अली के कान में आके बताए जनाबे इब्राहिम का कोई राज था कोई सीक्रेट थी कि जो अली के कान में आके बताए नो ऐसा नहीं था तो क्या था बयाती बताता है मन अरादा यंजुरा इला आदम फी अमले अगर कोई आदम को देखना चाहता है कि आदम का अमल कैसा था वइला नूह फी तक्वा नूह का तक्वा क्या बात था वइला इब्राहिम फी हिलमे इब्राहिम नो टॉलरेंस एंड हिल्म केवियर कैसा था वइला मूसा फी हैबते मूसा की हैबत केवियर थी वइला ईसा फी इबादते जनाब ईसा के भी इबादत करता था फलयंदु इला अली इब्न अबी तालिब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जितनी शख्सियत अली की मोटी थी साथ साथ अली के ऊपर होने वाला जुल्म और सितम भी वैसे ही। कभी सोचिएगा विचार कीजिएगा कि अली कितना मजलूम था। अली की मजलूमी के बारे में आप सोचेंगे। मैं अभी शहादत की बात नहीं करूंगा आपसे, मैं एक आपसे बात पूछूंगा। हर मर्द के अंदर दिल में जरा सी गैरत होती है, उसके सामने उसकी बाई यानी वाइफ को कोई सता नहीं सकता। किसी मर्द के गरदार मर्द के सामने उसकी वाइफ को कोई मार सकता? कोई मर्द ऐसा बर्दाश्त कर पाए? आपको मालूम है, मैंने शायद पहले भी बताया, थोड़ा सा आपको याद दिलाने के लिए मसायब है, थोड़ा सा आपका जहन अली के लिए थोड़ा सा रोना पड़ेगा। जबरदस्ती नहीं रोलाऊंगा, आपको बता दूंगा, बाद में विचार करके रोइए। ईरान का एक जवान जोड़ा, जवान यूथ हज के लिए गया या उम्रे के लिए गया। आप बताइए ना, कोई भी शिया अगर उसका वो सामने अपने जन्नतुल बकी को देखेगा कि कैसे मां फातिमा की कब्र वीरान पड़ गई, कैसे हमारे इमाम की कब्र वीरान पड़ गई, तो उसका दिल रोएगा कि नहीं रोएगा? एक जवान औरत थी, प्रेग्नेंट भी थी, नवी नवा जोड़ा था, शादी हुई थी, प्रेग्नेंट थी। जब वो जन्नतुल बकी के सामने आकर रोने लगी ना, आंख से आंसू निकला, तो ये जो मुतव्वा है शैतान की पुलिस सऊदी अरब, खुदा लानत करे, एक मुतव्वा आके क्या करता आपको मालूम? एक मुतव्वा आके उस जवान जोड़े को धक्का देता, पुश करता। जब पुश करता है तो वो वाइफ जो थी ना, वाइफ वो जमीन में गिर जाती है और पेट के भर गिरती है, और उसके पेट में जो बच्चा होता है वो वही एक्सपायर हो जाता है, बच्चा खत्म हो जाता है। जवान को इतना गुस्सा आया कि वो उठा, उठने के बाद फौरन उस पुलिस को कस के पकड़ा, उसका गला दबाने लगा कि तूने कैसे मेरे सामने मेरी वाइफ को धक्का दिया, तूने मेरे सामने मर्द के सामने तू उसकी बाई को धक्का देगा, तेरी मजाल कैसी? अब अली का सर आपको मालूम है, अली कितना मजलूम था। अली के सामने शहजादी आवाज बोली मलून, आपने ताजिया ना लेके हाथ में बरसाना शुरू कर।
آج معلوم ہے علی کتنا مظلوم تھا. سنیے گا مدینے میں رسول اللہ کے زمانے میں لوگ ہم کو سلام کرتے تھے, شہزادی ہم کو کوئی سلام نہیں کرتا. نہ نہ یہ نہیں, سنیے گا. ایک دیوس آگے کہتے ہیں شہزادی آپ کو معلوم ہے اب علی اتنا مظلوم ہو گیا کہ ابھی اگر کسی کو سلام کرے تو علی کے سلام کا کوئی جواب نہیں. علی کے سلام کا کوئی جواب نہیں دیتا. آپ کو معلوم ہے شہزادی کی شہادت کے بعد علی نے مرثیہ پڑھا, بے من الاعضا. اے شہزادی علی اب تک اکیلا نہیں تھا, ارے آپ کے جانے کے بعد علی اب اکیلا ہو گیا. اب میں مسائل کی طرف, سنیے علی کتنا مظلوم تھا, علی کتنا مظلوم تھا. علی کو آج تک کوئی سمجھ نہیں پایا علی کتنا مظلوم تھا, یہ بھی زمانہ نہیں سمجھ پایا. آج جیسی رات تھی, ابھی رات ہے کہ ہم لوگ اعمال کریں, ہم لوگ عبادت کریں. علی شہزادی کلثوم کے, ام کلثوم کے گھر. رات آئی, آدھی رات میں عبادت کی, پھر باہر نکلے, آسمان کو دیکھا. صبح آہستہ آہستہ جب سحر کا ٹائم آیا تو ایک مرتبہ شہزادی ام کلثوم کہتی ہیں, بابا میں نے آج جب آپ کو اتنا پریشان کبھی نہیں دیکھا. بابا آج جب آپ کو کبھی پریشان نہیں دیکھا. کیا بات کہا بیٹی, آج وہ رات آ گئی ہے جس کا ہمیں رسول نے وعدہ دیا. معلوم ہے کیا وعدہ دیا تھا رسول خدا؟ مولا کائنات کے ساتھ ایک باغ میں ذرا ٹہل رہے تھے, واک کر رہے تھے, مارچ کر رہے تھے ایک گارڈن میں. ایک مرتبہ مولا کائنات نے کہا کہ یا رسول اللہ دیکھیے کتنا سارا آنے اچھا گارڈن ہے. رسول خدا کو ایک بار کہا, رسول خدا نے کہا علی اللہ تجھے اس سے اچھا گارڈن عطا کرے, بے بار یہی جواب دیا. تریجی بار جب کہا نا مولا کہنا تو رسول خدا سے, تو جانتے رسول خدا نے کوئی جواب نہیں دیا. ایک مرتبہ مولا کائنات کا چہرہ دیکھ کے رونے لگے, یا رسول اللہ کیوں رو رہے آپ؟ کہا میں دیکھ رہا ہوں میرے علی ایک دن آئے گا جب یہ چہرہ خون سے بھیگا. میں دیکھ رہا ہوں ایک دن یہ چہرہ, یہ داڑھی پوری خون سے بھیگی ہوگی. وہ رات آ گئی, علی بار بار تڑپ رہا, مسجد میں گئے نا, علی نے مسجد میں کھڑے ہو کے اذان دی. اذان دینے کے بعد نماز کے لیے کھڑے ہوئے. ایک مرتبہ تھوڑی دیر میں جب ابن مجن نے اٹیک کیا نا, حملہ کیا نا علی کے اوپر, تو سر پہ لگنے کے بعد اللہ اکبر علی جیسا ثابت کیا کہتا آپ کو معلوم؟ بسم اللہ وباللہ وفی سبیل اللہ وعلی ملت رسول اللہ فزت ورب الکعبہ. اے خدا تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے اپنی عبادت کی حالت میں علی کو شہادت نصیب. اللہ جیسے ہی دیکھا کہ میرا بابا, خدا کسی جوان بیٹے کو یہ منظر نہ دکھا, خدا کسی جوان بیٹے کو یہ نہ دکھا کہ میرا بابا سر سے خون بہ رہا ہے. ایک مرتبہ سنیے غازی تو خون روئیے گا. امام حسن نے مولا کائنات کا سر اپنے پائے اپنے ران کے اوپر رکھا اور ران پہ دیکھا مولا کائنات کی آنکھ بند تھی. امام حسن رونے لگے, روتے روتے آنسو جب امام علی کے چہرے پہ گرا ہے نا تو امام علی کی آنکھ کھلی. کہا بیٹا حسن صبر کرو, ابھی تو اس سے زیادہ مصیبت کا سر. اللہ اللہ سنیے گا, مولا نے کیا کہا کہ بیٹا حسن نماز پڑھا دو. ابھی کہتا ہے ابو قلابہ کا کہنا ہے کہ مولا کہہ رہا آپ کو معلوم علی نے جب سے نماز پڑھنا شروع کی ابھی تک کبھی بیٹھ کے اللہ کی عبادت نہیں, لیکن جب ضرورت لگی ہے نا امام
ले जाने लगे। अभी इमाम हसन, इमाम हुसैन जब सामने आए ना, अल्लाह अजीज, और रिवायत का जब आप जुमला सुनेंगे ना तो दिल फट जाएगा। आप ये बताइए, मुझे ये बताइए, अगर किसी पे कोई मुसीबत आए, कोई एक बेमिनट अगर रोए तो उसकी आंख में जख्म हो सकता है? एक बेमिनट रोने के बाद आंख में जख्म नहीं होता, आंख में कोई इंफेक्शन नहीं होता है। रिवायत कहती है कि इमाम हुसैन ने जब अली को इस हाल में देखा ना, तो इतनी देर में इतना रो है कि हुसैन की पलक का इंफेक्शन हो गया, हुसैन की पलक जख्मी हो गई, हुसैन की आंखें जख्मी हो गई। अल्लाहु अकबर। लेकिन अली ने क्या कहा आपको मालूम है? बेटा हुसैन, सब्र करो, अभी इससे ज्यादा मुसीबत है। लेटा दिया गया, डॉक्टर आया, तबीब आया, फिजिशियन आने के बाद उसने चेक किया। चेक करने के बाद अली से कहता है कि अली आप वसीयत कर दीजिए, अब आपका आखिरी टाइम आ गया। ना ना सुनिए, मुसीबत अभी क्या। उसके बाद डॉक्टर कहता है कि अली को अगर दूध मिल जाए तो अली के लिए अभी बहुत बेनिफिशियल होगा, बहुत मुफीद होगा, अली के लिए बहुत फायदेमंद होगा, अली को कोई दूध अगर दे। आपको मालूम है, जैसे ही ये डॉक्टर ने तबीब की बात घर से बाहर निकली है ना, कूफे में नांडा नांडा छोटा छोटा बच्चा था, सब अपने घर दौड़ के जाके नॉक करता है, ए अम्मा जरा एक कटोरी में दूध दे दो, ए अम्मा जरा एक कटोरी में दूध दे दो। क्या करता है? अरे डॉक्टर ने कहा है हमारे आका अली को दूध चाहिए। मैं कहूंगा इन बच्चों को, ए काश घर वाला में आ जाते, अली असगर पे आ जाता। خدا اس مجلس کو قبول فرما، مات کا حسین۔